عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. آج اسی سورہ کریمہ کی ایک علمی تفسیر کرنے کی کوشش کروں گا. جانتے ہیں تمام بیماریوں کی جڑ اسی کتاب سے دور ہو جانا ہے اور ایسی چیزوں میں مشغول ہو جانا ہے جو غیر اہم اور غیر ضروری. شاعر نے بہت اچھا کہا ہے کہ وہ جس نے آنکھیں عطا کی ہیں دیکھنے کے لیے, وہ جس نے آنکھیں عطا کی ہیں دیکھنے کے لیے اسی کو چھوڑ کے سب کچھ دکھائی دیتا ہے. یعنی وہ جس نے آنکھیں عطا کی ہیں دیکھنے کے لیے اسی کو چھوڑ کے سب کچھ دکھائی دیتا ہے. اللہ کی کتاب چھوڑ کر کے لوگ پتہ نہیں کن کن چیزوں میں مشغول ہیں. وہ بھوکے والی مثال ہو گئی ہے. شاعر نے بہت اچھا کہا ہے کہ کسی بھوکے سے مت پوچھو محبت کس کو کہتے ہیں, کہ تم آنچل بچھاؤ گے وہ دسترخوان سمجھے گا. وہی حال ہے, محبت کسی سے ہے ظاہر ہے کہ آنچل کو دسترخوان سمجھ لیے جائے گا. چلیے اس سورہ کریمہ کے پہلے لفظ پر بحث کرتے ہیں, ویلن. دیکھو علماء بیٹھے ہوئے ہیں, اچھا ہے, میں چاہتا ہوں کہ کچھ فائدہ ہو جائے. ویلن, اور کبھی کبھی اس کے اوپر تے داخل ہو جاتا ہے, ویلتن کہا جاتا ہے. ویلتن, جانتے ہیں دونوں میں کیا فرق ہے؟ اور دونوں قرآن حکیم میں استعمال کیے گئے ہیں, ویلن بھی اور ویلتن بھی. تو جہاں ویلن ہے اس کا مطلب ہوتا ہے ہلاکت, تباہی, بربادی, عذاب, شر. خلاصہ یہ کہ ہلاکت جو ہے اس کا معنی ہوتا ہے اگر اس پر تے نہیں ہے تو. اور اگر اس پر تے آ جائے تے, تو اس کا مطلب ہوتا ہے تعجب یا پھر فضیحت. چلیے ثابت کر لیتے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس فرشتے آئے. اصل میں انہیں جانا تھا لوط علیہ السلام کی بستی کو الٹنے کے لیے, تو پہلے حضرت ابراہیم کے پاس آئے. اس وقت گھر میں سارا موجود تھی, حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بیوی. تو ان فرشتوں نے انہیں بیٹے کی اور پوتے کی بشارت دی. فبشرناہ بإسحاق ومن وراء اسحاق یعقوب, بیٹے اور پوتے دونوں کی بشارت دے دی. تو وہ پردے کے پیچھے کھڑی ہوئی تھی, ہنسنے لگی. جب ہنسی سنی فرشتوں نے تو انہیں بیٹے اور پوتے دونوں کی خوشخبری دے دی. وہ کہنے لگی قالت یا ویلتا. دیکھو یہ تے داخل ہو جائے تو تعجب کا معنی پیدا ہو جاتا ہے. قالت یا ویلتا, اچھا کیسے معلوم ہو کہ یہاں تے داخل ہے تو تعجب کا معنی ہوگا؟ سیاق سے معلوم ہوتا ہے. پڑھ لیتے ہیں, قالت یا ویلتا اعلید وانا عجوز وهذا بالی شیخ ان هذا لشیء عجیب. تو بس سیاق بتا رہا ہے کہ یہاں یا ویلتا کے مفہوم میں تعجب داخل ہے. ان هذا لشیء عجیب بولتی ہو, یہ تو عجیب بات ہے کہ میں بچہ جنوں گی, تم نے تو بیٹے اور پوتے دونوں کی خوشخبری دے دی ہے تو میں بچہ جنوں گی.
इस हाल में कि मैं बुढ़िया हूं और ये मेरे शौहर बूढ़े हो चुके हैं, ये तो अजीब बात है। तो गोया कि या वही लता का मतलब हुआ भाई बहुत अजीब बात है। और एक मतलब होता है ते दाखिल हो जाए तो नदामत का मतलब होता है, नदामत शर्मिंदगी। चलिए वो भी देख लेते हैं। पहला कत्ल हुआ है, एक भाई ने एक भाई को कत्ल किया है हसद की बिना पर। अब वो लाश लिए फिर रहा है, वो समझ में नहीं आ रहा है कि लाश का करे क्या। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया फबअथल्लाहु गुराबन यबहथु फिल अर्ध लियुरियहु कैफ युवारी सौअता अखी। अल्लाह तबारक व तआला ने कौवे को भेजा ताकि दिखाए कि वो अपने भाई की लाश को छुपाए, तो छुपाए कैसे। कहने लगा काल या वैलता आजस्तु अन अकून मिथल हादल गुराब फवारी सौअता अखी फअसबह मिनन नादिमीन। तो वो सियाक बता रहा है कि यहां या वैलता पद तेज आखिर वही पर, इसका मतलब यह नदम है, हाय मेरी कमबख्ती, हाय रे शर्मिंदगी, हाय रे शर्मिंदगी, कौवे से भी बदतर हो गया हूं, कौवे से भी बदतर। उसे मालूम है कि चीज को छुपाया कैसे जाता है, लेकिन मुझे मालूम नहीं, ये मुझे सिखा रहा है। फअसबह मिनन नादिमीन। तो गोया कि अगर ते दाखिल हो जाए तो या तो नदामत का माना होता है या फिर ताज्जुब का माना। ताज्जुब का माना मैंने साबित किया कालत या वैलत हजरत सारा के कौल से, और इस काबिल के कौल से मैंने साबित किया कि ते दाखिल हो जाए तो यहां नदामत का माना होता है, और अगर दाखिल न होते तो हलाकत का माना होता है, अफसोस का माना होता है। जैसे अल्लाह ने फरमाया وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُمْ مِنَ الْأَجْدَاثِ إِلَى رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ। सूर फूंक दिया गया तो लोग अपनी कब्रों से उठ उठ कर अपने रब की तरफ दौड़ पड़ेंगे। नस्ल का मतलब होता है नस्ल, नस्ल का मतलब होता है मशकेजे के अंदर पानी भरा हुआ हो और उसका मुंह पकड़े हुए आदमी एकदम छोड़ दे तो किस तेजी से निकलेगा, ऐसे उठ उठ कर भागेंगे, उसको नस्ल बोलते। मिनल अजदाति इला रब्बिहिम यंसिलून। और हैरान होकर उठ के खड़े कालू या वैलना मम बासना मिन मरकदिना। ते नहीं है मम बासना मिन मरकदिना, हाय अफसोस या हाय तबाही, हाय हमारी बर्बादी, हमको हमारी खौफगाहों से किसने उठाया, किसने उठाया। इसी तरीके से आप देखेंगे मुजरिम अल्लाह के हुजूर हाजिर है, दो रास्ते हैं, एक रास्ता है नबी का, एक रास्ता है किसी मक्का के बहुत बड़े अमीर का, काफिर का। अब एक आदमी है उकबा इब्न मुआयद, अगरचे ये एक खास पस मंजर में है लेकिन चूंकि खुसूस सबब का एतबार नहीं होता, उमू में लफ्ज का होता है, लिहाजा देखें ويوم يعز الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتا لم يا ويلتا ليتني لم اتخذ فلانا خليلا। यहां भी देखो यहां ते दाखिल है, यहां जो है फजीहत का माना और नदामत का माना है। देखो वो कहता है अपने हाथों को काट कर हसरत और नदामत से وَيَوْمَ يَعْزُ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي। देखो आयत करीमा देखो يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا। क्या तर्जुमा करेंगे इसका, काश मैं बनाता रसूल के साथ रास्ता। ये तो लफ्जी तर्जुमा है, रसूल के साथ बनाता मैं रास्ता। मुफस्सिरीन ने लिखा है सबीला है तरीक मिल जन्नत, यानी नबी के साथ अगर आप हैं तो समझो आप जन्नत के रास्ते पर हैं। ये देखिए आप अगर रसूल के साथ हैं, आज रसूल हमारे दरमियान नहीं है, कुरान मौजूद है, आपकी अहादीस मौजूद है, आप सही अहादीस को देखें, आप उस पर अमल करें। या लैतनी तखस्तु मार रसूल सबीला, रसूल के साथ मैं रास्ता बनाता, यानी रसूल के साथ रहता, आपके तरीके पर रहता तो तरीका निल जन्नत, तो रसूल का रास्ता चुके जन्नत का रास्ता, मैं भी जन्नत के रास्ते पर चलता। अच्छा
या वैलता लैतनी लमत्तखिस फलानन खलीला। रसूल को मैंने छोड़ दिया, अब किसको बनाया? काश कि मैंने फला को दोस्त ना बनाया होता, गहरा दोस्त। खलील का मतलब होता गहरा दोस्त, उसे तखल्लत होता है ना, कोई चीज रग रग में समा जाए। तो ऐसी मोहब्बत जो रग रग में समा जाए, और ऐसे आदमी को खलील बोलते हैं तखल्लत से। तो बोला फला आदमी को मैं दोस्त ना बनाए होता, एक हदीस देख लें इस आयत में क्या तफसीर में। अन अबी हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال الرجل على دين خليله فلينظر احدكم من يخالل رواه ابو داود في كتاب الادب। हजरत इमाम अबी दाऊद रहमहुल्लाह इस हदीस को ऐसे ही अबू दाऊद शरीफ किताब अल अदब में लाए हैं। रावी हजरत अबू हुरैरा हैं। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आदमी अपने दोस्त के दीन पर होता है। तो हर एक आदमी को देखना चाहिए कि दोस्ती किससे कर रहा है, दोस्ती किससे कर रहा है। आज हमारी दोस्ती किससे है, दोस्ती किससे कर रहा है का मतलब क्या है? यानी ऐसा दोस्त आप बना ले जो आपको बेदीनी की राह पर डाल दे, आप बेदीन हो जाएं, नमाजों से काफिल हो जाए, रोजों से काफिल। अब आपने मोबाइल को अपना दोस्त बना लिया है, ये उसके उमूम में दाखिल है। इसने तुम्हारी नमाजें छोड़वा दी है, तुम्हारे रोजे छोड़वा दिए हैं, अल्लाह तबारक व तआला से तुमको दूर कर दिया है। तो देखो तुम में से हर एक देखे कि दोस्ती किससे कर रहा है, कहीं ये दोस्त तुम्हें बेदीन ना बना दे। तो एक तरफ रसूल है, या लैतनी तखस तुमार रसूल सबीला, या वैलता लैतनी लम अतखस फुलानन खलीला। तो रसूल को छोड़ करके, उसके रास्ते को छोड़ करके आपने दोस्त किसको बनाया? तो ये तो हुआ वैल का मतलब, और उस पर एक हल्का सा तस्करा। एक इंतहाई अहम बात बताने जा रहा हूं, यहां देखो, वैलुन के बाद लिकुल्ले तबाही है, हलाकत है हर आगे, लेकिन एक जगह इसका उल्टा है, पहले ला है बाद में वैल है। ऐसा है वलकुमुल वैलु मिम्मा तसिफून, ये सूरह अंबिया की आयत है। तो अब देखो यहां पर लाम बाद में है और ये लफ्ज पहले, वैलुन पहले ले बाद में, और वहां ले पहले ला पहले वैल बाद में, क्या मतलब? एक बहुत अजीब गरीब नुकता है कि जहां वह लकुम को पहले लाया गया है, ला को वलकुमुल वैलु मिम्मा तसिफून, वहां अकीदे का बयान है, अकीदे का बयान है। तुम्हारे लिए तबाही हो उस चीज की वजह से, ये मिन तालीलिया है, उस चीज की वजह से, मां मसदरी है। तो उस चीज की वजह से जिससे, जिसकी वजह तुम शिर्क करते हो, जिसके साथ तुम शिर्क करते हो, यानी तुश्रिकून, इसकी तफसीर की गई तसिफून की, और ये तफसीर इब्न जुरैज ने की है, और कतादा ने तो कहा है कि मिम्मत तसिफून का मतलब है, जैसा कि ईसाइयों का, ये मुशरिकीन का अकीदा है, इन्नल मलाइकत बनातुल्लाह, कितनी बड़ी बात है कि फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां कह दिया गया, हजरत ईसा अलैहि सलाम को अल्लाह का बेटा कह दिया गया, ये इतना बड़ा गुनाह है कि आसमान फट पड़े, जमीन शक हो जाए, पहाड़ भद से गिर पड़े, इतनी बुरी बात है, इतनी खतरनाक बात है। तो वहां शिर्क का बयान है, लिहाजा लाम को पहले लाया गया इसलिए कि मुशरिक की बख्शिश नहीं है, लेकिन यहां वैल को पहले लाकर लाम बाद में है कि इन्नल मुमिना ला यखलुदु फिन्नार, मोमिन अगर है तो जहन्नम में हमेशा नहीं रहेगा, धुलाई के लिए जहन्नम में जाएगा लेकिन हमेशा नहीं रहेगा। ये वैलू का मतलब, वैलू लिकुल्ली उम्मत। लिहाजा आदमी तौहीद को मजबूती से पकड़े, तौहीद पर ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं अल्लाह के। अगर आदमी तौहीद लेकर नहीं है, शिर्क लेकर के गया है, उसके ऊपर जन्नत हराम है, कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है शिर्क के ऊपर जी। ना रसूल की शफात नसीब हो सकती है, ना अल्लाह तबारक व तआला का रहम उसके ऊपर हो सकता है, इतनी खतरनाक चीज है। वहां वलकुमुल यौम, यानी ज़र्फ़ को मुकद्दम कर दिया गया, यहाँ ज़र्फ़ मुअख्खर है जैसा कि उसका मकाम है। तो वैलुल लिकुल्लि हुमज़ति लुमज़ा, तो अब ये वैल का मना हुआ तबाही है, सत्यानाश हो उसका, तबाही हो उसके लिए, हलाकत हो उसके लिए, शर हो उसके लिए, अजाब हो उसके लिए,
जो तर्जमा कर ले आप। अच्छा एक अजीब बात, उलमा बैठे हुए हैं सब जानते, ये वही लतुन होता ना, वही लतुन सत्यानाश बोले, इसकी जमा वैलात भी आती है। वयोम दखल तो खिदर खिदर उन्नजती फकालत लकल वैला तो इन का मुर्जिली, वो भी लाई है वो लका को पहले लाई, वैलात को बाद में लाई, और वैला तुम खाली नहीं कहा उसने वैलात का तेरा सत्यानाश फिटकार हो फिटकार फिटकार फटकार हो तेरे ऊपर। तो वैलुल्ली कुल्ली हुमजतिल, ये हुमज रुमज, देखिए इस सूरह करीमा का जो महवर है वो तीन चीजें हैं। अगर इन तीन चीजों के साथ कोई आदमी मुत्तसिफ हो जाए तो उसका अंजाम बड़ा खतरनाक है। चलिए उन तीन चीजों को पहले पॉइंट आउट कर देते हैं। एक तो हम्स, एक है लम्स, और दूसरे जमउल माली वल इंशगाल बिही अन ज़िक्रिल मौत व मबादा। एक है हम्स, एक है लम्स, और एक माल को इस तरह जमा करना कि उसमें मुस्तगरक होकर के गर्क होकर के मौत की याद और मौत के बाद आने वाले मराहिल को भूल जाए, ये तीन चीजें हम उस पर बाद में बहस करेंगे। तो पहले ये देख लें, बहुत गौर से देखें आप, यहां होमजा कहा गया। होमजा, होमजा जानते हैं वो तेज अजीबोगरीब हर्फ है अभी जो बढ़ाया गया है। हुमज क्या है? इमाम रजी एक नहावी गुजरा है, सरफी है बहुत बड़ा, वो कहता है इन सेगत फुअलुन बिज़म्मिन फफतहिन तरीदु लिल्मुगालबत लिल्मुबालगत फिल फाइल। कहते हैं कि अगर कोई लफ्ज हो कि ऐसा कि उसका पहले हर्फ के ऊपर पेश हो बिज़म्मिन फफत है, उसके बाद मान बात फता हो, तो उसके अंदर ये होता है कि फाइल के अंदर मुबालगा है। तो हुमजुन फुअलुन इसका मतलब, और हम्ज किसको कहते हैं पहले इसको समझ लें। हम्ज का मतलब है अल हम्जु अल अईब फिल हुजूर, किसी मुसलमान भाई की इज्जत और आबरू लोगों के सामने रू दर रू उसके सामने उसकी इज्जत उछाल देना, और ये बहुत बड़ा गुनाह है, बहुत बड़ा गुनाह है जी। और एक बात और यहां कह लें कि ये वैलुन का जो लफ्ज है कुरान हकीम में दो सूरतें इस लफ्ज से शुरू होती है बस, वैलुल्लिल मुतफ़िफ़िन देखो आप, और ये सूरा वैलुल्लिल कुल्ली हुमज़ा। क्यों? पहले में अमवालुन नास की बात कही है और दूसरे में आराजुन नास की, यानी अल्लाह के नजदीक लोगों के अमवाल मोहतरम है जी, और लोगों की इज्जतें बहुत मोहतरम है। चलिए वह हदीस देख लेते हैं, सईद बिन ज़ैद से हदीस, हदीस इस तरह वान सईद बिन ज़ैद अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال ان من ارب الربا الاستطاله في ارض المسلم بغير حق رواه ابو داود في كتاب الادب حضرت امام ابي داود رحمه الله اس حدیث کو ایسے کتاب الادب ملا ہے رضی اللہ عنہ سعید بن زید حضرت سعید بن زید فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سب سے بڑا سود, तो सूद का वैसे भी बहुत बड़ा गुनाह है, कितना बड़ा गुनाह है, अल्लाह और उसके रसूल से जंग है, और सबसे बड़ा सूद ये कि किसी मुसलमान भाई की बिला वजह खुर्दागिरी करना, उसकी इज्जत उछाल देना, बहुत बड़ा गुनाह है। और अजीब बात तो ये कि वैलुल्लिल मुतफ़िफ़ीन में माल नाजायज तरीके पर खाने वाले उनके लिए जहन्नम की बात कही गई है, और यहां भी ये हम्ज़ और लम्ज़ ये इसका जो आदि हो जाए उसके लिए भी जहन्नम की वही सुनाइए। चलिए ये हदीस में दोनों बातें एक साथ कही हैं और जहन्नम की वही सुनाइए। चलिए हदीस देख लेते हैं, हदीस हदीस इस तरह वा नबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्न रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال اتدرون ما المفلس قالوا المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع فقال ان المفلس من امتي ياتي يوم القيامه بصلاه وصيام وزكاه وياتي قد شتم هذا وقذف هذا واكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا فيؤتى هذا من حسناتي وهذا من حسناتي فإن فنيت حسناته قبل أن يقضم عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار رواه مسلم في كتاب البر والصلة والآداب حضرت امام مسلم رحمه الله اس حدیث کو ایسے ہی مسلم شریف کتاب البر والصلة والآداب کے اندر لائے راوی جیسا کہ معلوم حضرت ابو ہریرہ ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تو صحابہ کے درمیان جانتے ہو مفلس کس کو بولتے ہیں مفلس کس کو بولتے ہیں صحابہ کرام نے کہا اللہ کے رسول جس کے پاس روپیہ پیسہ نہ ہو مل درہم لہ ولا متاع روپیہ پیسہ نہ ہو سامان نہ کچھ نہ ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا نہیں میں
آخرت کے مفلس کی بات کرتا ہوں. تو آپ نے تشریف فرمائی کہ ہمارے درمیان مفلس وہ ہے, سب سے بڑا مفلس وہ ہے کہ یاتی یوم القیامت بصلاۃ وصیام وزکاۃ, تو وہ نماز لے کر کرے یار عجیب بات یہ عمل خود کر رہا ہے, تھک رہا ہے اس کے لیے اور دوسروں کو دینے کے لیے اس حرکت کر رہا ہے, یعنی سارا سب کچھ جمع کر کے وہ دوسروں کو دینے کے لیے آمادہ ہو رہا ہے. یاتی یوم القیامت بصلاۃ وصیام وزکاۃ, نماز لے کر کہہ رہا ہے, روزے لے کر کہہ رہا ہے, زکات لے کر کہہ رہا ہے, لیکن دیکھو وہ یاتی قد شتم ہذا, اس کا تعلق لوگوں کی اعراض الناس, اعراض الناس سے یہ لوگوں کی آبرو سے, آبرو سے کھیل رہا ہے, شتم ہذا اس کو گالی دے رہا ہے, برا بلا کہہ رہا ہے, وقذف ہذا ظاہر ہے کسی کو پر الزام لگانا, کسی کو متہم کرنا ظاہر ہے کہ یہ اعراض الناس سے متعلق ہے, تو وقذف ہذا. اب دیکھیے یہ آراب الناس سے اس کا تعلق ہو گیا, اور اس کے بعد وہ اکل مال ہذا ویل للمطففین, یعنی پیسہ پورا لینا تول کم دینا, تول کم دینا یعنی مال کھانا حرام طریقے سے, اور ان دونوں باتوں کو اس حدیث پاک میں واضح طور پر بیان کر دیا گیا ہے, لوگوں کی عزتوں سے کھیلنا اور لوگوں کے مال کھانا, ظالم اور مظلوم دونوں کو کھڑا کر دیا جائے گا, اور ظالم کی نیکیاں اس کو اس کو دے دی جائیں گی, اگر معاملہ برابر سرابر ہو گیا تو فبہا, ورنہ مظلوم کی برائیاں مظلوم کے گناہ نکال لیے جائیں گے اور اس ظالم کے سر پر لاد کر اسے جہنم میں پھینک دیا جائے گا. دیکھیے آپ نمازی بھی ہے, روزے دار بھی ہے, اور زکات ادا کرنے والا بھی, لیکن آپ دیکھیں کہ ان دونوں چیزوں کے اندر ملوث ہے وہ, یعنی لوگوں کی عزتوں کا خیال نہیں رکھتا اور دوسرے لوگوں کے مال نہ طریقے سے کھاتا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اپنے رسول کے ذریعے بھی بتا دیا اور ان آیات کے اندر. تو وَيْلُ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ, حمز کا مطلب ہوتا ہے العیب فی الحضور, رو در رو سامنے کسی مسلمان بھائی کی عزت اتار دینا, عزت اچھل دینا, پگڑی اچھل دینا, یہ ہے حمز, الحمز فی الحضور واللمز فی الغیبہ, اور اس کے پیٹ پیچھے اس کی برائی کرنا, اس کی عزت اچھالنا, یہ لمز ہے. اور عجیب بات تو یہ ہے کہ یہ ایک بار نہیں ہے بلکہ ہومز, یہ جو مبالغے کا صیغہ ہے ہومز, ایک نقطہ بتاؤں کہ ہومزن خود ہومزن لومزن انجام ختم, دیکھیں جزم جنسی لگا لگا ہومزن اور لومزن اور انجام ختم, جیسا کہ آگے آ رہا ہے وما ادراک ما الحطمہ. تو گویا کہ ہومز ایسے آدمی کو کہتے ہیں جس کی عادت ہی بن گئی ہو لوگوں کی عزت رو در رو اچھالنا, اور لومز کہتے ہیں کہ پیٹ پیچھے کسی مسلمان بھائی کی عزت کو اچھالنا, اس کی عادت بن گئی, اس لیے تو مبالغہ ہے نا. اور اس کے بعد عجیب بات تو یہ ہے کہ ہومز خود مبالغہ ہے, اس کے آگے تا لگا دی گئی, تا کے اندر اور مبالغہ ہے, وہ تا مبالغہ ہے وہ جیسے علامہ یا فہامہ وغیرہ میں ہوتا ہے, تو یہ تا یعنی ایک تو کرے گا ویسے کڑوا, دوسرے نیم چڑھا. وہ کہتے ہیں عربی کا ایک مقولہ ہے, وہ کہتے ہیں احشفن وسوء کیلتن, حشف کے ارد اتمر, یعنی انتہا یعنی ایک دم ردی کھجور, ردی کھجور فری میں دے دو نا, لیکن ردی کھجور بھی دے رہا ہے پیسے پورے لے رہا, تول کم دے رہا ہے, حشفن وسوء کیلتن, کھجور ردی ہے اور اس کے باوجود تول کم دے رہا ہے, تو ایک تو کرے گا ویسے کروا دوسرے نہیں چڑھا, ایک تو خود اس بیماری میں مبتلا ہے اور بھی مبالغہ کی حد تک ہے, مبالغہ پھر مبالغہ پھر مبالغہ. تو یہ حمز اور لمز کی بات ہوئی, یہ دونوں چیزیں نہیں ہونی چاہیے. اور تیسرے الذی جمع مالاً, یہ بڑی عجیب بات ہے, جمع کا جمع کا مطلب سمجھتے کیا ہوتا ہے, ٹیک فرام ہیئر ٹیک فرام ہیئر ٹیک فرام ہیئر اینڈ پٹ دیم ان ون پلیس, لے سب کو ادھر سے کھینچ رہا ہے ادھر سے کھینچ رہا ہے اور ایک جگہ رکھ دے رہا, تو اس کو کہتے ہیں جمع, ٹو کلیکٹ فرام ڈفرنٹ پلیسز, ایسا جگہ جگہ سے وہ کر کے لا کر کے رکھ دے رہا ہے, جمع بولتے جمع, الذی جمع یعنی وہ جمع کر رہا ہے وہ, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد مالن کا یعنی بہت سارے مال نہیں کہا, اللہ کہہ رہا ہے زندگی بھر تو صرف ایک مال کما رہا ہے, ایک مال جمع کر رہا ہے, اس لیے کہ یہ جو مال تیرے پاس ہے اس کے مقابلے میں اتنے مال ہیں کہ جن کے مقابلے میں تیرا یہ مال ایک مال کے برابر بھی نہیں ہے, وہ نکرا تحقیر کے لیے, الذی جمع مالن, کیا مال تیرے پاس ہے, کس پر فخر کر رہا ہے تو,
अल्लवी जमा मालन, माल कलेक्ट करके जमा करके, अच्छा उसको रख दे रहा है कहां, तिजोरी में डाल दे रहा है, और हुकूक के वाजिब अदा नहीं कर रहा। यानी माल का जमा करना फिनफ्सी मालूम नहीं है, फिनफ्सी गुना नहीं है, लेकिन आदमी माल को जमा करे और हुकूक के वाजिब अदा ना करे, ये खतरनाक बात है। तो अल्लवी जमा मालन, ये तो हुआ ठीक है, गनीमत है वो अद्दा था। एक होता अद्दा यानी शुमार करना, वो तो है ये अद्दा, अद्दा युद्ध खुद शुमार, अब इसको बाबे तफील चले जाएगा, कितनी अजीब बात है। देखो अद्दा अद्दा मैंने शुमार करना होता ही है, वही तौद्दू नेमत अल्लाह ला तुहसुहा, अगर तुम अल्लाह की नेमतों को शुमार करना चाहो शुमार करो, तो शुमार नहीं कर सकते, तो अद्दा की बजाय अद्दा लाए गए। और आपको मालूम है जिन्होंने सर्फ पढ़ा है, एक सर पढ़ने वाला जानता है कि जो बाब तफील की खसूसियात है, खासियत है, उनमें एक खासियत तकरीबन 22 है, तकरीबन 22 है, 22 खासियत में से खासियत मुबालगे की है। अद्दता यानी वो एक मरतबा नहीं गिन रहा है, तिजोरी में पैसा रख दिया है और नींद नहीं आ रही उसको, जा रहा है तिजोरी खोल रहा है, क्या खुशबू आ रही है नोटों से, अदो फिर चला जा रहा है सोने के लिए, फिर नींद नहीं आ रही है, फिर आकर के फिर नोटों को सूंघ रहा है, फिर गिन रहा है। तो ये जमा मालन ये तो हिर्स है, लेकिन बार बार गिनना ये दर हकीकत माल की मोहब्बत है। और ये अगर जमा हो जाए कहीं पर, दोनों हिर्स जमा हो जाए और मोहब्बत जमा हो जाए अल्लाह के अलावा, बड़ी खतरनाक चीज है। और वैसे ये तो मुबालगा है ही, एक तो हिर्स है और दूसरे मोहब्बत है, और तीसरे ये भी मुबालगा दर मुबालगा, यहसबु अन्न मालहु अखलदा, समझ रहा है वो, अल्लाह करे खाली गुमान है उसको समझ। बाज लोगों ने कहा कि ये अंदाज अंदाज़े तहकुमी है, छुट्टी ये से अंदाज़े तहकुमी किसको बोलते हैं, अंदाज़े तहकुमी का मतलब होता है अलवादु मकान अलवाईद, अलमदहु मकान इस्तेहज़ा, यानी मजाक की जगह तारीफ, जिससे किसी जहन्नमी से अल्लाह फरमाए ज़ुक इन्नका अंता अज़ीज़ुल करीम, अरे चको तुम तो बड़े जो गालिब और बड़े बेहतरीन आदमी हो, फबशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, इन्हें अदाब अलीम की खुशखबरी दे। अरे भाई अदाब की खुशखबरी होती है, है बजारत अदाब की थोड़ी होती है, तो इसको कहते अंदाज़े तहकुमी। ये कहा गया ये समझ रहा है, ये समझ रहा है, अरे समझते कि क्या है, तो समझ रहा है कि इसका माल इसको हमेशा रखेगा। ये जान लो अल्लाह किसी अमीर की अमीरी की वजह से उसकी उम्र नहीं बढ़ाता, और अल्लाह किसी गरीब की गरीबी की वजह से उसकी उम्र कम नहीं करता। ये समझ रहा है कि मैं हमेशा रहूंगी, ये माल ये मुझे हमेशा रखेगा, और ये अंदाज़े तहकुमी होना कोई नहीं समझता कि माल किसको हमेशा रखता है। वो अंदाज़े तहकुमी जिस मुफस्सिर ने कहा है बहुत अच्छा कहा है, वो ये समझ रहा है, खाली इसको गुमान है, समझते इसे यहसबु अन्न मालहु अखलदा, ये मुबालगा दर मुबालगा है, एक जमे माल ये तो ये हुकूक है वाजिब अदा नहीं कर रहा है, ठीक है एक हद तक, फिर उसके बाद उसको गिन रहा है, और गिन रही ना अद्दा बार बार गिन रहा है मुबालगा, और फिर उसके बाद मुबालगा दर मुबालगा के समझ रहा है, गुमान कर रहा है कि वो मरेगा नहीं। तो ये है अल इंशिगाल बिही अन ज़िक्रिल मौत व मबाद, माल में मुब्तला हो करके, माल के अंदर गर्क हो करके, उसकी मोहब्बत में गर्क हो करके मौत और मौत के बाद आने वाले मराहिल से गाफिल हो जाए आदमी, बड़ी खतरनाक चीज है। तो वैलुल लिकुल्ली हुमज़तिल लुमज़ अल्लज़ी जमा मालहु वअद्ददह यहसबु अन्न मालहु अखलदह। अब उसके बाद अल्लाह फरमा रहा है कि ये समझ रहा है कि ये माल उसको हमेशा रखेगा, कल बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं है। लयुम बदल नफिल, यहाँ पे मुबालगा ही है, एक तो लाम ताकीद का है और दूसरे नून ताकीद सकीला या मौजूद है, लयुम बदल ना, और नब्ज का मतलब होता है जानते क्या सर, किसी चीज को हकीर समझ कर इसे फेंक देना, यानी नबजना फी सल्लतिल मुहम्मलात, हमने उसको उठा करके कचरे की टोकरी में डाल दिया। तो नबज का मतलब होता है, जैसे अल्लाह तबारक व तआला ने यहूद के बारे में कहा कि जब उन्हें किताब दी गई तो उन्होंने उसको पीछे फेंक दिया, यानी किसी चीज को अनवैल्यूड समझ करके, किसकी कोई वैल्यू नहीं है। जैसे आज मुसलमान, इन्होंने कुरान और सुन्नत को बिल्कुल अपने पसे पुश डाल दिया है, वे बिल्कुल वही हाल है। हम शायद वो जिसने आंखें अता की हैं देखने के लिए,
उसी को छोड़ के सब कुछ दिखाई देता है। तो कुरान और सुन्नत के मानने वाले, कुरान और सुन्नत का जिक्र बार बार करने वाले, उनका हाल ये है कि अमली तौर पर उन्होंने कुरान और हदीस को पसे पुश डाल रखा है। फनबजू, पीछे फेंक दिया उन्होंने, वरा ज़ुहूरहिम। तो नब्ज का मतलब होता है बिल्कुल हकीर समझ करके, कोई वैल्यू नहीं डाल दे, यानी आदमी ये समझता है कि मैं बहुत बड़ा आदमी, लोग मेरी इज्जत करें, सब कुछ करें। अरे इसकी हैसियत, इसकी वकात हमारी निगाह में कुछ नहीं है, उसको हकीर समझ करके उठाकर डाल दे। तो लयुम बता कहां पर, इसलिए कि हो मजा है, ये लो मजा है, तो फेंकना कहां इसको, होतम में फेंक देना उसको उठा करके। होतम, होतम किसको बोलते हैं, होतम होतम, ये भी मुबालगा है ना, मैंने फुआलुन होतमुन, कहते हैं कि होतम कहते हैं रजुलुन होतमुन, अर्रजुल्लज़ी या अर्राइल्लज़ी ला यरहमु मा यरा, यानी अपने मवेशियों के ऊपर बिल्कुल रहम ना करने वाला जो चरवाहा होता है, ऐसे बेरहम चरवाहे को, ऐसे बेरहम चरवाहे को रजुलुन हुतमुन कहा जाता है। जब तय मालूम हुआ कि जहन्नमियों के ऊपर पता नहीं कोई रहम नहीं किया जाएगा बिल्कुल। वला दो या मालिकुल यक्ज़ी अलैना रब्बुक, पुकारेंगे जहन्नम के दौर का मालिक से कि अपने रब से बोलो कि खत्म ही कर दे हमारी जिंदगी, ये अजाब बर्दाश्त नहीं हो रहा है। अल्लाह कुरैनकुम मा कुसुम, चाप पलो ठहरो यहीं पर, नहीं ठहरने वाले तो बाहर नहीं निकल सकते यहां से। तो कल्ला लयुम बदन नफिल हुतमा, तो भाई हो मजा हो लो मजा हो, तो भाई तुम्हारा अंजाम भी होतमा होना चाहिए ना, होतमुन लो मजुन हो मजुन, तो अब होतमा। और फिर उसके बाद कहा गया, जानते हो होतमा जिसमें फेंकने की बात कही जा रही, जानते हो क्या है ये, क्या है वमा अदरा कमल होतमा, कहने का मतलब समझते हो क्या होता है, वमा अदरा कमल होतमा, पहले इबहाम पैदा किया गया, इबहाम से क्या होता है, अरे जानत हो कहा है, हैं जानते हो मैं कौन हूं, पहले डर जाता है कौन है तुर्रम खा बोल, जानते हो युफीदुत्तहवील, तहवील नहीं तहवील, हौल पैदा कर देना बोल दो, डर पैदा कर देना, युफीदुत्तहवील, हमा अदरा कमल होतमा, जानते हो होतमा क्या है, डरा दिया गया पहले इबहाम ये डराने के लिए, युफीदुत तहवील, फिर अल्लाह तबारक व तआला उस इबहाम की तौसीफ फरमाते, क्या है नारुल्लाहिल मूकदा। इतनी तौर भी याद रखो, ये सूरा बड़ी अजीबो गरीब है, इसका देखो तो एक एक लफ्ज मैं उस सतह पर आकर के आप लोगों के सामने बयान नहीं कर सकता, सिर्फ उलमा ही समझ पाएंगे, आपके सर के ऊपर से गुजर जाएगी ये सारी चीजें। तो ये उमा अदरा कमल हुतमा नारुल्लाह, ये पहली जगह है जहां पर अल्लाह ने नार को अपनी तरफ इस्मुल जलाला की तरफ मुजाफ किया है, और यही है जी नारुल्लाह कहीं नहीं, यही है खाली इस्मुल जलाला को मुजाफिले बना करके नार को मुजाफ किया है, नारुल्लाह अल्लाह की, अरे ये आग तो आग है, ये वो अल्लाह की आग, क्या मतलब मुफस्सिल लिखता है औकदहल्लाहु, ये आग अल्लाह अपनी याद कह रहा है, इसको अल्लाह ने सुलगा है, वमा औकदहु अल्लाह जिसको सुलगा दे, ला यक्दिरु गैरुहु अन युदफियहु, तो दूसरे की क्या औकात है कि उस आग को बुझा सके, मखलूक की आग है, कहीं पर आग लग गई मखलूक की आग है, फायर ब्रिगेड आता है और उसके बाद आग को बुझा देता है, मखलूक की लगाई हुई आग थी और मखलूक ने बुझा दिया उसको, लेकिन अल्लाह फरमा रहा है ये मखलूक की आग नहीं, खालिक की आग है। देखो कैसे खालिक और मखलूक दोनों को कैसे कैसे अलग कर दिया गया है, खालिक खालिक है, मखलूक मखलूक है, लिहाजा खालिक के लिए मिसालें लाना, मखलूक से डोल के पानी कैसे कैसी बेवकूफी, छत पर चढ़ने के लिए सीढ़ी जरूरी है, तो कुएं से पानी निकालने के लिए जरूरी है, तो फला साहब के पास पहुंचने के लिए वसीले, अल्लाहू अकबर, खालिक खालिक है, मखलूक मखलूक है। तो नारुल्लाहिल मूकदा, ये मखलूक की आग नहीं है, अल्लाह की आग है, वैसे नार नार है, और उसे अल्लाह तबारक व तआला अपने नाम इस्मुल जलाल की तरफ से मंसूब करे, उसे मुजाफ करे, आदमी तो वैसे डर जाता है, नारुल्लाह अल्लाह की आग, और फिर ईकात सुलगाई हुई है, अल्लाह ने इसको सुलगाया, अल्लाह हजारों साल सुलगाने के बाद वैसे मामूली आदमी तपिश बर्दाश्त नहीं कर सकता, अगर कहीं कोई उज्व जल जाए तो कई दिनों तक उसकी सोजिश, उसकी हरारत
उसकी तपिश की जलन आदमी महसूस करता है, हाँ कैसी आग है वो। और अल्लाह परेशान से फरमाए कि नारुल्लाह, अल्लाह की आग, नारी ने नारुल्लाह लग, और अभी सुलगाई गई है मेरे भाई। तो जिस आग को अल्लाह सुलगाए, उस आग को कोई बुझा नहीं सकता। मखलूक की आग को मखलूक बुझा सकती, अल्लाह की आग को कैसे मखलूक कैसे बुझा सकती। तो अब होतमा की तफसीर की गई, इसलिए कि बहाम है होतमा क्या, जाना तो हमें, जाना तो हम कौन आप भाई तुर्रम खां, बोले बताता मैं ये हूं। तो पहले इबाम पैदा किया, इबाम से आदमी वैसे डर जाता है, जाना तो के हुई हम। तो अब ये इबाम था इबाम, तौसी बादल इबाम। तो वहां अदरा कमल खुतमा नारुल्लाह मुकदा, ये तौसी है कि वो तबा क्या है, अल्लाह की सुलगाई हुई आ गए वो। हाँ, और फिर आदमी और डर जाए, एक तो होतमा कहा गया, फिर उसके बाद कहा गया होतमा जानते हो क्या है, हॉल पैदा कर दिया गया, फिर उसके बाद अल्लाह ने कहा मेरी सुलगाई हुई है, मेरी आ गए और वो सुलगाया मैंने। अब उसके बाद मजीद कहा जा रहा है कि अल्लती तत्तली वाला लफीदा, अल्लाहु अकबर सुभान अल्लाह, इन्ना तत्तली वाला लफीदा, तत्तली वाला लफीदा, ऐसा क्यों कहा गया। देखो ये आग दिल तक पहुंच जाएगी, पूरे बदन इंसानी के अंदर सबसे कमजोर क्या कहते हैं उसको, इंतहाई नाजुक अगर कोई उज्व है तो दिल है वो। और अजीब बात है, ये नाजुक उज्व अगर सख्ती पे आ जाए तो फिर पत्थर से भी ज्यादा सख्त हो जाता है। फिर नबी की बात इसमें घुसती नहीं, कुरान की बात इसके दिल में नहीं आती, नहीं कबूल करता ये, बहुत अजीब गरीब चीज है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मशहूर हदीस है, जिसमें गोश्त एक लोथड़ा है, अगर ये सही हो जाए तो पूरा बॉडी का निजाम सही हो जाए, और अगर वो खराब हो जाए तो पूरे बॉडी का निजाम मुतासिर हो जाता है। अला वही अलकल दिल, उसी को फौत भी कहा जाता है। तो कहते हैं तत्तली वाले लफीदा है, तो आग है ये और सुलगाई हुई अल्लाह की, इसकी खसूसियत एक खास, ये दिल तक पहुंच जाती है। इमाम मजहरी ने काजी सनाउल्लाह पानीपति ने तफसीर मजहरी में लिखा है कि अल्लती तत्तली वाला लफीदा का मतलब यह है कि अगर आदमी को जला दिया जाए, आदमी के बदन में आग लग जाए, तो सोजिश दिल तक पहुंचने से पहले मर जाएगा, जलन दिल तक पहुंचने से पहले ही आदमी की मौत वाकई हो जाएगी, मर जाएगा। लेकिन ये अगर दिल तक पहुंच जाए आग, अल्लाह, बदन तो बहरहाल मजबूत है, मजबूती है बदन के अंदर, थोड़ी देर तक रिस्पॉन्स देता है बदन आग के लिए, लेकिन दिल सबसे कमजोर और सबसे नाजुक उज्व है, उस पर अगर आग पहुंच जाए तो फिर उसकी तकलीफ का तस्वूर भी नहीं कर सकता आदमी, कितनी तकलीफ होगी। अच्छा दुनिया में किसी आदमी को जला दो, लग जाए आग तो मर जाएगा दिल तक आग पहुंचने से पहले, ये तफसीर मज़हरी में लिखा गया। लेकिन जहन्नम में दिल तक पहुंच जाएगी या क्यों, इसलिए कि वहां मौत नहीं है ना, वहां मौत नहीं, आदमी अनुमा हो बीमारी है तो मरने वाला नहीं वहां पे, जाहिर है कि वहां जब मौत नहीं आएगी तो मौत ना आने की वजह से ये बदन मुतासिर हो जाए फिर मर जाए आदमी, यहां मरेगा नहीं तो आग का असर दिल तक पहुंच जाए ऐसा, और वो भी अला है ऊपर से लग गए इसे पूरा, नीचे से नहीं ऊपर, यानी आदमी कुरान हकीम के इस अंदाज़े बयान को इस सुलूक को देख ले तो हैबत तारी हो जाए। तो तलियु अलल अफ़इदा नारुल्लाहि अल-मूक़दा अल्लती तत्तलियु अलल अफ़इदा इन्हा अलैहिम मूसदा। देखो एक चीज है, ये मकान है, कोई मकान है, ये कबर ऐसे ही होती है, ऐसे ही कबर होती है, मुस्ततील होती है ना, इसे इसको उठा दो तो ऐसे दरवाजा दिखता है, दरवाजा दिखता है ऐसे, गया कि अभी आदमी इस तरफ से गया है चला गया, ऐसे उठा दो अगर उसको तो। मूसदा कहा गया, मूसदा, मूसदा का मतलब समझने के लिए वो हदीस निगाह में रखे वो गार वालों की, इन तलाका सलासा तुम, तीन आदमी चले फकान फिल कहफ, गार में चले गए, बारिश वारिश हो रही थी उससे बचने के लिए वो गार में चले गए, फवकाल जबल वाले का चट्टान बड़ी सी सर की और वो बंद हो गया गार का मुंह। तो इन तलक सलासतुल, ये अल्फाज वो लाए हैं उनका उम्दतुल साहिब उम्दतुल कारी लाए सनद हसन के साथ, के इन तलक सलासतुल, तीन आदमी चले
فکانو فی الکہف, وہ غار میں چلے گئے. فبقال جبل علی الکہف, یا جس کل بول کر کے جس مراد لیا گیا, کوئی چٹان جو پہاڑ کی وہ گر کر کے. فاوسد علیہم, فاوس یہ لفظ بھی ڈراؤنا ہے کافی, یعنی آدمی بچنے کے لیے گیا ہے اندر اور مصیبت بن گئی ہے وہ جگہ جہاں سے اس نے یہ چاہا تھا کہ یہاں مجھے پناہ مل جائے گی, میں بچ جاؤں گا بارش والے, وہی جگہ اس کے لیے عذاب بن گئی ہے. اور یہ مکمل غار کا دروازہ بند ہو گیا, غار پر ایک دروازہ آ گیا بند ہو گیا. اب تصور کیجیے آپ, اندر یہ تینوں کی تینوں ہیں وہ, اور باہر سے وہ غار کا دروازہ بند ہے, نکل نہیں سکتے. اب یہ قرآن میں کہا گیا نار اللہ الموقدہ التی تطلع علی الافئدہ انہا علیہم, گویا کہ ہم کو اگر بدل مان لیا جائے کلے سے بالکل بہت اچھا ہو جاتا, بہت اچھا ہو جاتا ہے. انہا علیہم, یہ ان پر, یہ کلے جو ہے کلے, یہ کلے کون, وہی ہم, یہ ہمزہ لمزہ اور جامع المال والمنشغلون بھی وغیرہ, تو یہ علیہم, انہا علیہم مؤصدہ, اب یہ داخل کر دیا گیا ان کو اندر, اور اس کے بعد اوپر سے باہر سے وہ دروازہ بند کر دیا گیا. وہ غار نہیں, وہ جہنم میں وہ, اور حتمہ جانتے کس کو بولتے, حمز سے اور حتم, حتمہ یا حتم سے اور حمزہ یا حمز, دونوں باب ذرا بس ہیں اور دونوں میں ایک مماثلت ہے. اگر آدمی کسی مسلمان کی عزت آبرو اچھالے تو حمز کا مطلب ہوتا ہے الکسر. امام رازی نے کہا ہے الحمز الکسر, یعنی الکسر من اعراض الناس, لوگوں کی عزتیں توڑ دیتا ہے وہ, لوگوں کی عزت شکست کرتا ہے وہ. تو اب مبالغہ کرتا ہے تو اب مبالغے کے ساتھ ہی ہوتا چور چور کر دیا جائے گا اس کو, حتمہ یتمہ یعنی چور چور کر دینا. وہ آپ نے وہ پڑھا ہوگا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے لشکر کے ساتھ جا رہے ہیں, وہ چیوٹی کی جو رانی ہے وادی نمل میں, وہ کہتی ہے حتی اذا اتوا علی وادی النمل قالت نملۃ یا ایھا النمل ادخلوا مساکنکم, اے چیوٹیو, اسے بہت سارے, میرا خیال ہے کہ ایک لفظ ایسا ہے کہ ایک صاحب اقتدار, ایک حکمراں اپنی رعایا کے تئیں کیسا رہتا ہے, اسے اپنی جان کی پرواہ نہیں رہتی, دوسروں کی جان کی پرواہ ہوتی ہے, بس ایسا ہونا چاہیے. قالت لهم اور کرے لا يحتمنكم سليمان وجنوده, تمہیں چور چور نہ کر دے, کہتے چیوٹی کی طرح مسل دوں گا, ایسا تو مسل دوں گا, بولتے چور چور کر دینا. تو آدم لا يحتمنكم سليمان وجنوده لا يشور, یعنی جان بوجھ کر کے تو نبی ایسا نہیں کر سکتا, اس کے اچھے لشکر ایسا نہیں کر سکتا, بے خیالی میں ایسا ہو سکتا کوئی ہوتا مان. تو ہم زمانے توڑنا, مسلمان بھائی کی عزت شکست کرنا, تو جگہ کون سی ہے, تمہیں چورا چورا کر رہی, تم نے عزت شکست کی تو تم کو چورا چورا کر دیا جائے. حتمہ, وما ادراک ما الحتمہ, نار اللہ الموقدہ التي تطلع علی الافئدہ انها علیہم موصدہ. عیسیٰ کا مطلب سمجھ میں آیا؟ ایک تصور کیجئے کہ ایک کار ہے, اچھا, اور کار میں ایک آدمی بیٹھا ہوا ہے اور باہر سے آگ لگ گئی کار میں. اب کھڑکیاں کھول رہا ہے گھبراہٹ میں, دروازے کھول رہا ہے, دروازے لاکڈ ہے, کھڑکیاں بھی کھل نہیں رہی, دھواں بھرتا جا رہا ہے, آگ جو ہے بڑی تیزی سے پھیل رہی ہے. بتاؤ ایک آدمی, کار دھو دھو جل رہی ہے, اس آدمی کی کیا حالت ہوگی؟ زیادہ سے زیادہ یہ کر سکتا ہے کہ اسٹیئرنگ ویل سے پیچھے چلا جائے سیٹ پر, بھاگ کر کے پچھلی سیٹ سے آگے سیٹ, یعنی بے چینی بے قراری کی, کسی طریقے سے جان بچ جائے. کبھی اس کو کھینچ رہا ہے, کبھی دروازے کو کھولنے کی کوشش کر رہا ہے, کبھی ادھر کبھی ادھر, یعنی ہاتھ کھلے ہوئے ہیں. لیکن یہاں عالم دوسرا ہے, اس کو بھی ایسے ہی بند کر دیا گیا اندر. لیکن فی عمد ممددہ, بعض لوگوں نے کہا فی عمد ممددہ, یہ عمد جو ہے عماد کی جمع ہے, اللہ تبارک عمد حضرت جیسے واحد ہو, لیکن یہ نہیں, عماد کی جمع ہے, بغیر عمد ترونہا, حاکی ضمیر عمد کی طرف لوٹ, اس کا مطلب یہ جو ہے جمع ہے عمد. تو فی عمد ممددہ, اچھا وہاں عددہ تھا, یہاں بھی ممددہ ہے, مددہ کا معنی پھیلایا, تو یہ پھیلانا وہ تو ہے ہی, وہ الذی مد الارض, لیکن یہاں بھی میں نے کہا نہیں, پوری سورہ کے اندر
ये मुबालगा इस्तेमाल किया गया है, यहां भी वैसे मद्दना ला करके मुमद्दना कहा गया। मैंने कहा कि बाबे तफ़ईल की 12-22 खुसूसियात में से खासियत में से एक खासियत मुबालगा है। मद्दनी ए बालगा फी मद्दे, मुफस्सिरीन ने लिखा बालगा फी मद्दे, यानी एक मतलब तो यह है कि उनको भागने नहीं दिया जाएगा। एक तो दरवाजा बंद कर दिया गया है, अंदर आग है और फिर इधर उधर भाग नहीं सकते, बल्कि उन्हें बड़े लंबे लंबे फैले हुए यानी अल-मुमद्दद अल-मज़ूलतु तवीलतन जिद्दा, यानी उसे इस तरह बनाया गया है कि बहुत लंबे लंबे वो, और उसके अंदर यू सकून भी है वयू बतून भी है। वो बस शरीर लिखा है खंभे से उनको बांध दिया गया, कम से कम बिल्कुल ऐसे ही है कि आदमी को स्टेयरिंग व्हील के ऊपर बांध दिया गया है, वो अब इधर उधर भाग नहीं सकता, न पीछे जा सकता है ना आगे आ सकता है। अब बताओ उसकी अजियत का, उसकी तकलीफ का आदमी तस्वीर भी नहीं कर सकता। तो कुरान हकीम की आयत के ऊपर गौर करने के बाद तो दिल परेशान हो जाता है, जहन्नम का सही तस्वीर आदमी के सामने। साहबे करम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम की ये जबान थी उनकी, सब समझते थे वो क्या मतलब है किसका। इन्ना अलैहि मुसदा, मुसदा ही से आदमी डर जाता है, बंद कर दिया गया है। एक मकान हो और उसके अंदर जो है कहीं से हवा ना आ रही हो, ऑक्सीजन ना हो, इसी वजह से अल्लाह तबरक व तआला ने हजरत यूनुस के बारे में फरमाया कि अजीब बात, अच्छा तौबा करनी है, हमेशा तौबा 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 बसर तौबा। उन्होंने कहा इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन, हजरत यूनुस अलैहि सलाम, अल्लाह ने फरमाया मिनल मुसब्बिहीन आप देखेंगे कि तीन तीन तारीखियां हैं और जानना मुझसे भी तारीख हाथों हाथ सुझाई नहीं देता वहां, अल्लाह अब तारीख है पूरी की पूरी, आग जलती तो रोशनी होती है। अल्लाह तबारक व तआला ने ना फनादा फी ज़ुलुमात, हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम तारीकियों में पहुंच गए। अच्छा अल्लाह ताला तीन तारीकियों में इंसान को बनाता है, यखलुकुकुम फी बुतून उम्महातिकुम फी ज़ुलुमातिन सलाश, तीन तारीखियों में, और इनको भी तीन तारीखियों में पहुंचा दिया। एक ज़ुलमतुल बहर, एक तो दरिया की तारीखी है, दूसरे ज़ुलमतुल बतनिल हूत, एक तो मछली के पेट की तारीखी है, दूसरे ज़ुलमतुल लैल यानी रात की तारीख है। तीन तीन तारीखियां, जिन तीन तारीखियों के अंदर अल्लाह इंसान की तख्लीक करता है। देख लें खालिक और मखलूक में क्या फर्क होता है। अल्लाह फरमा रहा है कि मखलूक कोई चीज बनाती है वो मोहताज होती है रोशनी की, कोई मामूली चीज बनाना हो रोशनी की मोहताज हो, बगैर रोशनी के तारीकी में कोई चीज नहीं बना सकती। लेकिन हम इंसान जैसी तखलीक देहत लुत्फा सूरत चूपरी के कर दस्त बर आप सूरत गरी, इतनी शानदार तखलीक वो तीन तीन तारीखियों में करता है। अल्लाह आदमी तस्वूर कर ले तो अल्लाह से मोहब्बत पैदा हो जाए, कैसे ख्याल लगता है वहां पर, कैसे केयर करता है। न माँ का कोई दखल है, न बाप का कोई दखल है, न किसी डॉक्टर का कोई दखल है। सचमुच जिस तरह सिर्फ वही इबादत के लायक है, सचमुच वही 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 ही हकीकी मोहब्बत के लायक। इसी वजह से उसकी मोहब्बत और अल्लाह की मोहब्बत बराबर हो जाए तो शिर्क है जी। ومن الناس من يتخذ من دون الله اندادا يحبونهم كحب الله, जिस तरह सिर्फ वही इबादत के लायक है, उसके अलावा कोई इबादत के लायक नहीं, वही सिर्फ वही हकीकी मोहब्बत के लायक है। सबसे ज्यादा उसी से मोहब्बत की जाए, सबसे ज्यादा मोहब्बत के लायक। काश आदमी रूह की गहराइयों में इस चीज को उतार ले। कितने लोग इसमें हैं तहज्जुद पढ़ने वाले, कितने लोग हाथ उठाएगा जिनकी तहज्जुद कज़ा नहीं होती। अल्हम्दुलिल्लाह कम से कम एक आदमी ने तो हाथ उठाया। जी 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 पढ़ते हैं बहुत जी, 7 साल का था जब से शायद ही कोई छूटा। अल्लाह अल्लाह, मेरी तो 2 साल से नहीं छूटी अल्हम्दुलिल्लाह, सफर में ना हजार बच्चे जी। अच्छी बात, बहुत प्यारी बहुत प्यारी बात है, अल्लाह की लड़ली बात है, आसमान दुनिया पर आ जाता जी। देख लेते जी, तो
पता तो चले कि भाई पढ़ते हैं कि नहीं पढ़ते हैं, तो कुछ है ही नहीं, क्या सब मामला है यहाँ पर तो तो बड़ा अजीब मामला है मुसलमानों का, बहुत दूर है अल्लाह से, बहुत दूर है सब। तन्हा मदाव दाव शिव पुंबा कुजा कुजा ने हम, हाँ तो बहरहाल कहा जाते التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مصدا في أمد ممددا, ये बड़े बड़े उसके अंदर बंधे हुए मादे जाए। और बाज लोगों ने इसकी इब्न अब्बास के मुताबिक अकॉर्डिंग टू इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हुमा द फ्लेम्स ऑफ द फायर शैल बी राइजिंग हाई लाइक टॉल कॉलम्स। उन्होंने ये तशरीह की है कि यहाँ आमदी मुमद से मुराद ये है कि बड़े बड़े जो कॉल वो असातीन होते हैं, वाहिदी ने कहा कि यहाँ आमद से मुराद असातीन बड़े बड़े खंबे, तो बाज लोगों ने कहा कि उसके शोले इतने बड़े होंगे, मेरे अब्बास ने कहा कि शोले इतने बड़े बड़े होंगे जैसे लंबे तवील खंबे होंगे। वो है कि पूरी सूरह करीमा, पूरी सूरह करीमा ये आदमी को डरा देने के लिए काफ़ी है, वो पढ़ें गौर करें सोचें और जहन्नम से अपने आप को, इसलिए कि कामयाबी यही है ना कि आदमी जहन्नम से बच जाए और जन्नत में दाखिल कर दिया जाए। फमन ज़ुहज़िया अनिल नार व उदख़िल अल जन्नत फ़क़द फ़ाज़, कामयाबी यही है कि जहन्नम से बचा लिया जाए और जन्नत में दाखिल कर दिया जाए। तो इसी वजह से जहन्नम को जगह जगह बड़े ही अजीब गरीब अंदाज में, डरावने अंदाज में पेश किया गया है अहादीस में भी और कुरान की आयात में भी। तो अल्लाह तबारक व तआला हमें नेक अमल और अच्छी समझ की तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दावना। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें